अब इस क्वेश्चन को पढ़िए, कितना शानदार है। कह रहा है एक आदमी धारा की दिशा में 20 किलोमीटर प्रति घंटा और विपरीत में 6 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से नाव चलाता है। धारा की दिशा में चला रहा है, इसका मतलब डी दिया है, विपरीत है इसका मतलब यू दिया है, शांत जल में नाव की चाल पूछा गया है, इसका मतलब मुझसे एक्स पूछा गया, मैं ऐसे मानूंगा। अपोजिट को कैसे यू मानेंगे, हम कहेंगे यू से अपोजिट मान लेते हैं, सीधे बोल दे तो भले ओ से होता, हम यू से मान लेंगे। अगर x की वैल्यू पूछेगा तो साथी मैं क्या करूंगा, d प्लस यू बाई 2, और मैं यहां तुरंत बोलूंगा 20 और 6 26, 26/2 यानी कि 13। कमेंट बॉक्स में 13 सबके आने चाहिए। समझ में आया?